है व्लॉगिंग। ये मेरी हालात आप देख रहे हैं, ये पैदल चल चल के सफ़ेद काटन थी और अभी हालात ये हो गए कि नीली हो गई। व्लॉग बनाना आसान नहीं मेरे भाई। देखो रमज़ान है और इतनी बड़ी ऊपर से उतर रहा है, बहुत ही मुश्किल काम है। ये देखो इतनी और रहती है ये ऊपर। क्या हेलो ठीक है, हाथ हिला दे। ये बहुत ही मुश्किल है और हमने और आगे भी जाना है, लेकिन लग रहा है कि हमें ये जगह नहीं मिलने वाली, इसलिए उतरते हैं और देखते हैं। नहीं मिली तो माजरत करेंगे, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। 2 घंटे हो गए पैदल चलते चलते। बंदे कहते हैं 3 किलोमीटर है, 3 किलोमीटर नहीं है। रास्ता मुश्किल से मुश्किल तरीन होता जा रहा है। ये सामने आप जो पहाड़ देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत तरीके से ना लगता है कटा हुआ है। रास्ता काफ़ी मुश्किल है। ये हम कर रहे हैं रास्ता हमें तकरीबन 1 घंटे के करीब हो गया रास्ता ढूंढते ढूंढते। एक जगह नहीं, एक एहसास है जो दिल में उतर जाता है और याद रहता है। यहाँ ना हजूम है ना शोर है, सिर्फ कुदरती आवाज़ें और बहते पानी की आगोश। ना यहाँ बड़ी सड़कें पहुँचती हैं और ना यहाँ कोई मशहूर होटल है। माशाल्लाह इस मेरे पे अपना मोटरसाइकिल खड़ा कर दिया, आगे चलेंगे पैदल। चलो रमज़ान। मेरे पे हमने मोटरसाइकिल खड़ा किया और उसके बाद सफ़र हो गया शुरू पैदल। रमज़ान और मैं जा रहे हैं पैदल। ये रमज़ान आगे आगे जा रहा है और मैं रमज़ान के पीछे हूँ क्योंकि मास्टर यही है। और रास्ते देखो ये वाले, और पानी ये है, ये टूटी लगी हुई है, पानी पीते हैं। मुश्किल सफ़रों रास्तों का सफ़र। ये देखो बड़े बड़े पहाड़ और पैदल चले, वो भी मेरे लिए ये भी एक चैलेंज है। इस तरफ से आवाज़ें आ रही है, इस तरफ से लगता है इधर ही होगा। रमज़ान जा रहा है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे चश्मा वो है। आगे वाटरफॉल बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन साथ ना रास्ता ढूंढ रहे हैं। बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, 3 घंटे हो गए। तो ये सारा चश्मा ना उधर से वाटरफॉल से आ रहा है, बहुत ही खूबसूरत है ये वाला जो आप देख रहे हैं पहाड़ों के दामन पे। ये है नल्ली वादी सूम का छिपा हुआ मोती। पहाड़ों की गोद में एक खामोश वादी जहाँ हर पत्थर हर दरख्त कुदरत का गीत गाते हुए यहाँ की। तो दोस्तों रास्ते बहुत ज़्यादा मुश्किल थे। अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो एक तो बच्चों को लेकर नहीं आना, ख़वातीन को लेकर नहीं आना, और आपने सफ़र करना है तो आपके लिए मोटरसाइकिल बेस्ट है। लेकिन अगर जब आप अंदर पहाड़ियों में आओगे तो एक डेरा आएगा, उधर मोटरसाइकिल खड़ा करना है, घर जिसको बोलते हैं, तो उससे आगे जो आगे एडवेंचर है पैदल वाला वो मुश्किल है। तो हमारा पैगाम यही है, पानी की बोतल आपके पास ज़रूर होनी चाहिए और बच्चे और ख़वातीन नहीं होनी चाहिए। और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। तो दोस्तों मैं आपको जो लेकर जाना चाहता था ना वो था वाटरफॉल। तो मैं किस वजह से आगे नहीं जा पाया मैं ये भी आपको दिखाता हूँ। तो लेकिन माजरत मैं नहीं लेकर जा रहा क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं ना ये सारा ना पानी बंद है, ये स्लाइडिंग हुई है ना पानी की, तो रास्ते सारे ख़राब हो गए। ये रास्ता जा रहा है ये वाला सीधा उन पहाड़ों के अंदर जाके वो वाटरफॉल है, तो ये अंदर है। बस स्लाइडिंग की वजह से हम लोग आगे नहीं जा पा रहे क्योंकि बहुत पीछे से भी मुश्किल हमने रास्ता चुना है और तय किया है। तो माजरत हमारी तरफ से, और इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो फिर आएंगे। मैं हूँ मलक अनस। यहाँ पर हर कुदरत हर कतरा बता रहा है, फितरत ज़िंदगी चुपके से कहानी सुना रही है। दुआओं में याद रखना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफ़िज़।